अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आप लोगों के साथ बच्चों की पसंदीदा चीज़ यानी फ्राइड चिकन इसकी रेसिपी शेयर करना चाहूँगी। हम सब लोग ही आजकल मैकडॉनल्ड्स और KFC को बॉयकॉट कर रहे हैं, तो इससे अच्छा है कि हम ये चीज़ें अपने बच्चों को घर पे ही बना के देना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने चिकन को कट किया, जो मैं रिकॉर्ड करना भूल गई। कट करने के बाद मैंने इसकी मैरिनेशन की चीज़ें डाली। मैंने इसके अंदर काली मिर्ची डाली, नमक डाला, लहसुन अदरक का पेस्ट, गार्लिक और जिंजर पाउडर। ये ऑप्शनल है, डालना चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहे तो नहीं डाल सकते। इसके अंदर मैंने उसके बाद चिली सॉस, सोया सॉस और एक ही नींबू डाला है। नींबू अगर आप लोग के पास अवेलेबल है तो वेल एंड गुड, नहीं अवेलेबल है तो आप लोग इसके अंदर सिरका भी डाल सकते हैं। जब हम ये सारी चीज़ें डाल दें तो इसको अच्छे से मिक्स करें। हम अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें कम से कम मैरिनेशन के लिए इसको 45 मिनट से लेके 1 घंटे तक रखना है, क्योंकि जितनी अच्छी इसकी मैरिनेशन होगी इसका जायका उतना ही अच्छा, उतना ही इन्हेंस होकर आएगा। मेक श्योर कि अच्छे से चिकन धुली हुई हो ताकि फ्राई करते वक्त कोई खून नहीं आए। अब हम चिकन की कोटिंग का सामान तैयार करेंगे। हमने सबसे पहले तकरीबन 1 कप मैदा डाला है, 2 चम्मच कॉर्नफ्लोर की डाली है। कॉर्नफ्लोर है तो ठीक है, नहीं है तो मसला नहीं है, इससे कोई ताल्लुक नहीं होता क्रिस्पीनेस का। बाकी हम सेम वही चीज़ें डालेंगे जो हमने चिकन मैरिनेशन के टाइम पे डाली थी, लेकिन चिकन मैरिनेशन के टाइम पे हमने कुटी हुई लाल मिर्च नहीं डाली थी, इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च डाल। अब हम चिकन को कोट करेंगे। जब हम लोग चिकन को कोट करेंगे तो हमें कोट करने के बाद चिकन को कम से कम 15 मिनट का रेस्ट देना है, ताकि इसका जो बैटर है वो इसके ऊपर अच्छे से लग जाए और फ्राई करते टाइम हमारी चिकन बिखरे भी नहीं, ख़राब भी नहीं और अच्छे से कुक हो जाए। जब आप चिकन कुक करेंगे एक तो मेक श्योर कि आप लोगों का कुकिंग ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका हो, क्योंकि जितना अच्छा कुकिंग ऑयल गर्म होगा उतनी अच्छी चिकन बनेगी। जब हम लोग अपनी चिकन कुक करेंगे तो हमें इसको मीडियम आंच पे कुक करना है और हमें इसको 15 मिनट तक कुक करना है, क्योंकि अक्सर क्या होता है हम कुक तो कर लेते हैं, क्रिस्पीनेस तो आ जाती है, लेकिन अंदर से चिकन हमारा कच्चा होता है, खून आ रहा होता है। तो हम इसको अच्छे से कुक कर लेंगे। जब अच्छे से हम इसको कुक करेंगे, मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी, इससे मैं अपनी चिकन निकाल रही थी, क्योंकि मेरा बेटी की तबीयत ठीक नहीं थी और मेरा बेटा मुझे थोड़ा सा परेशान कर रहा था। लेकिन मैंने साथ साथ विंग्स भी बनाए थे, तो विंग्स को भी मैंने वैसे ही कुक किया हर चीज़ की। तो मैंने विंग्स निकाले, तो उसको मैंने रिकॉर्ड कर लिया। आप लोग देख सकते हैं ये बहुत क्रिस्पी और बहुत यम्मी बना था। रेसिपी पसंद आई हो तो काइंडली चैनल को फॉलो कीजिएगा। थैंक यू सो मच।